بچے طبقہ تم دہ بجے خالد صٲبن نالس من تروو وٹھ یہ گو دم سانہ یہ اگر نیوں ایٹ لیسٹ تبرکات بچے بوڑ چیز یہ ہے تبرکات تھی اہن تم دہ کیا گو درگاہ کیا گو درگاہ نیوک مئی مقدس نیوک یہ کہ دون لبن پہ شریف کھڑا کھینچ یہ ترین لبن پہ کھڑا اگر اگر یہ بوٹ یا دار یہ دوت باقی بوٹ بالین تہ بار توجہ یہ حس یہ تقریر اندر تہ تھی میری سٹیٹمنٹ وچان تھی وچان میری سٹیٹمنٹ بہت یہ ونان کہ وقف گو سہ گو زاس ٹورس من وقف گو تروہ ڈاکہ کمن تمام آستان پہ سہ کیا ایکٹیو یہ بن غلام صرف سن آستان بیس آستان پہ کور کا ملکیت کرکا بیس صرف کر کمن اعتقاد آستان کمن بی لوگ کنس ات سہ گو تن وی ٹھیک مجھے یاد یہ تمہیں دہ ساری کامہ برو یہ پروڈکٹ بار بار دیکھ اس سیکورٹی ڈبل ڈائن پانچ ویری گئی روزان ٹور ہاتھ ویری گئی پانچ ویری تمہیں ٹور ویری سب ہے دور دیکھو تھی جگہ کھینچ ٹھیک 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 آف کشمیر کن دیکھیے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارے جذبات آج نہیں مسلسل پچھلے 50-60-70 سالوں سے مجروح ہوتے جا رہے ہیں سب سے بڑا ثانیہ جو کشمیر کا ہوا جو جس کو ہم روحانی طور پہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم پہ عذاب نازل ہوا جب موئی مقدس وہاں پہ حضرت بل سے اپنی جگہ سے چوری کیا گیا ہاں اس کے بعد آپ دیکھیں وہاں پہ جو ثانیہ ہوا چار شریف کا ثانیہ 1995 میں وہ بھی نظر آتش یہ دیکھو 1912 میں 2012 میں جون کو آئی تھنک 25 جون کو یہ واقعہ ہوا کہ یہ نظر آتش ہوا سارا کشمیر ماتم زدہ تھا اور آج بھی ماتم زدہ ہے جیسے اگر اس سانے کے بعد اگر یہاں کے گیلانی صاحب خالد گیلانی اور جو یہاں کے امام ہیں ان کے معتمد خاص ہے انہوں نے اس وقت آگ میں کودا اور یہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی کرامت اور پیر دستگیر صاحب کی کرامت کہ آگ کے شعلوں میں بھی وہ نکل آئے اور زیارتیں بچ گئی تبرکات بچ گئے پھر اس وقت ہم جیسے لوگوں نے میں اس وقت وی سی تھا وائس چیئرمین تھا اس کا سری نگر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ہم نے اٹھایا ہم نے کہا وقف کو بنا وقف نے کہا ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں ہم کیسے بنائیں گے اور اس پہ شور ہوا کیونکہ 2004 میں لیا کیوں آپ نے اگر وقف نے لیا تو لیا کیوں وہ بلیک لا تھا اگر وقف نے یہ لیا تو سارے تمام مملکات تمام ریلیجنوں کی کیوں نہیں لی تمام مسالک کی کیوں نہیں لی صرف ہماری ہی اعتقاد کے ان کو درگاہ پہ کیوں قبضہ کیا جو وہ میں اس کو بلیک لا کہتا ہوں اور وہ سکریپ ہونا چاہیے نمبر ٹو اگر وقف نے نہیں بڑھا پھر ہم نے پلاننگ ڈپارٹمنٹ کو ہم نے اپروچ کیا وہ خالد گیلانی صاحب
जो हमारे साथ पूरे वाबस्ता है और उनके साथ ही इनको भी पता, ये भी उन दिनों हमारे साथ थे। हमने कहा कि जनाब ये पैसा आप प्लानिंग डिपार्टमेंट से दे दो, क्योंकि वाकफ के पास पैसा नहीं, क्योंकि उन्होंने वो पैसा इस्लामिक यूनिवर्सिटी के तनख्वाहों पे खर्च किया है, तो उनके पास कुछ नहीं है। जब उन्होंने प्रोफेसरों के तनख्वाहों पे खर्च किया, ठीक है, तो यहाँ पे बनाओ। अगर यहाँ इस वक्त क्राइसिस है स्कूलों की, अगर हमारे प्राइवेट स्कूल इस आस्थान के साथ जुड़े होते और ये जो यहाँ नजर नियाज आता है, ये किन की अमानत थी? इस इलाके की अमानत थी। इस इलाके की अमानत को छीन कर कहीं और जाना और किसी और लोगों को देना, तो उस वक्त हमने इस पे शोर उठाया। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हुए, ये दरगाह दोबारा बनी। और ये जब दरगाह दोबारा बनी, इसमें हमने जो भी स्क्रिप्ट इसके पास था हमारे गिलानी साहब के, खालिद गिलानी साहब, उसने वॉलंटियरली वो स्क्रिप्ट जो ओरिजिनल, ये बेसिक ओरिजिनल है, उसमें भी कुछ उन्होंने तरमीमात की, वो क्योंकि उन्होंने वो उनको जवाब देना होगा। लेकिन हमारा फिर भी 80% जो ओरिजिनलिटी इसकी आई, क्योंकि इमाम साहब 80% ओरिजिनलिटी आई। लेकिन आज का वाकया जिस पे ये सब यहाँ पे हम इस मुकद्दस हम जिस तरह मैंने कहा कि हमारी तमाम फाइलें इस वक्त हमारे सारे कश्मीर की फाइलें दसगीर साहब के पास है, हमारे कश्मीर के फाइलें इसमें मखदूम साहब, मैंने नेशनल टीवी पे भी ये कहा, मैंने कहा कि हमारी फाइलें तो इन्हीं के पास है। जिनके पास हमारी फाइलें हैं उन्हीं की यहां इतनी बेहरमती हो और सबके जज्बात मजरूह हो, मेरे ख्याल में दोबारा ये होना ये इस बात का सबूत देता है कि ऐसे अनासिर बहुत ज्यादा है जो कहते हैं कि हमारे जज्बात मजरूह हो जाए। और क्या मतलब, ठीक है यहां पे नुकसान हुआ, जो भी हुआ वो उसकी तलाफी हो सकती है, लेकिन जो हमारे रूहों को नुकसान हुआ उसकी तलाफी को कौन करेगा? हम कह रहे हैं कि अगर ये जो डाकू आया जिसने वो खिड़की दिखाई, जिस खिड़की को सिर्फ एक मुक्के से इसने, पहले ये बताई खिड़की बनाई किसने? अगर खिड़कियां बनाई तो प्रोटेक्शन क्या है? अगर इतना बड़ा सानिया हुआ तो खिड़कियों की एंट्री का बाहर गेट पे रखना आदमी तो वो कोई काम ही नहीं है जब खिड़कियां खुली है। अगर गेट पे कोई ड्यूटी दे रहा था गेट पे, वो मुझे भी रोक रहा है, जनाब अंदर जाना है तो मैं, वो हमें रोक रहा है। लेकिन जो चोर है तो चोर को रोकने के रास्ते हैं, अगर चोर को रोकने के रास्ते हैं, और बाहर भी मैंने देखा बिल्कुल एक पायादान बना हुआ है, लोहे का पायादान बना है, पायदान से अंदर आता है। शुक्र है इसने पेट्रोल छिड़का नहीं इस दफा, जो लास्ट टाइम यहाँ वारदात हुआ ये भी हो सकता था, यहाँ पे तबाही हो सकती थी। बात मैं बताऊं, ये सही बात है, मैं बबा की दौर बोलों को रिकॉर्ड कर रहे हैं मीडिया वाले, मैं बबा की दौर कह रहा हूँ, जो तामीरी काम यहाँ पे हमारी वजह से जो हुआ, जैसे हमने बुलबुल साहब पे भी शोर उठा तब हुआ, जब यहाँ पे हुआ उठा, उसके बाद तामीरी काम क्यों ठप हो गया? उसके बाद वो जो अवकाफ यहाँ का पैसा ले, यहाँ लोग जुमके औरतें जब वो अपना धागा बांधती है, दश जब बांधती है, जब उनकी मन्नत पूरी होती है तो वो उठा के झुमका इसमें डालते हैं, झुमका वो सोने के कड़े इसमें डालती है। सर यहाँ से तो ये से जो तो, ये है ये पैसा सिर्फ यहाँ के खानियार के आस्थान पे खर्च होना चाहिए था, और यहाँ की अपनी कमेटी होनी चाहिए थी, जो कमेटी यहाँ लोकल कमेटी हो, कितना आया हिसाब ले ले, कितना आया इसका भी हिसाब किसी को नहीं, अंदाजा सब लगा रहे, कोई बोल रहा है 50,000, कोई बोलता है 30,000, कोई बोलता है 1,00,000, किसी कोई मुझे नहीं बता सकता इन लोगों में डाकू ने कितना लिया, क्योंकि इसका कोई हिसाब ही नहीं है। तो अगर सिस्टम बनाना होता, और मैं इस पर भी आज इतना ये वाकया हुआ, मेरे ख्याल में सारे कश्मीर को यहाँ पहुँचना चाहिए था, इतना दिल अंदोज वाकया हुआ यहाँ के स्टेट से, यहाँ की यूनियन टेरिटरी से, मैंने सिर्फ यहाँ के ये क्या नाम है जो यहाँ की कंट्री है, मैं सारी इंटरनेशनल कम्युनिटी को बताऊंगा, इंटरनेशनल बैन अलाकामी कम्युनिटी को बताएंगे, जनाब हमारा एतिकाद ही महफूज नहीं है, हमारे एतिकाद पे रोज रोज चोटें हो रही, हमारे एतिकाद को रोज रोज मजरूह किया जा रहा है। सर सर तो शुक्रिया, यहाँ पे वहाँ सिक्योरिटी यहाँ पे विड्रॉवल की गई, तो सर क्या कहना चाहेंगे, ऐसा स्टेप लेना चाहिए था एडमिनिस्ट्रेशन? मैं तो वे कह रहा हूँ कि आपको यहाँ की सिक्योरिटी के एक एक चप्पे चूजे, यहाँ पे सीसीटीवी लगे हुए हैं, सीसीटीवी की मॉनिटरिंग होती है, अगर हम यहाँ खड़े हैं, ये दरवाजा कोई खिड़की तोड़ता है, सिर्फ मुक्का उसको मारना है, व्हाट इज द सेकंड
जाते हैं तो बिल्कुल मक्खी अंदर नहीं जा सकती है। आप देखो जो दुनिया, मौलाना रोमी का आप आस्थान शरीफ देखो, या दसगीर साहब का आप बगदाद शरीफ में आस्थान, आप गए हो वहां? मैं खुद गया हूं वहां, तो वहां पे आप देखिए क्या सिक्योरिटी है। अब ये जैसे हमें मदीनतुल सानी यहां पे दरगाह में, जहां पे हमारा मोई पाक है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जहां पे चोरी के बाद भी जो अपनी जगह आया, इसी तरह जो तबरकात यहां पे है अंदर है, हमें एक खुशी है। और मैं मुबारकबाद देता हूं यहां के सजाद नशीन को, मैं यहां के इमाम को मुबारकबाद, और जो यहां के एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं मैं उनको मुबारकबाद देता हूं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये मैं कहता हूं कि दसगीर साहब की इनायत है कि हमारे तबरकात बच गए, अदरवाइज बचने का कोई इम्कान नहीं था। तो आज आप बोलते हैं कि तबरकात ले गए, पर बिल्कुल जैसे डरबे से चूजा ले गए, ये ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। इस पर बहुत सीरियसली सोचना है सर, और एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत ही गहरी सर मेरा एक और सिक्योरिटी का अपरेटस बहुत मजबूत करना चाहिए। सर मेरा एक लास्ट सवाल है, अगर हम बात करें इस सेब की जो जहां से पैसे चुराए गए, लेकिन अगर हम अंदर की बात करें, रोजे की बात करें, तो उसका भी, उसके भी दो ताले तोड़ दिए गए, तो ये कितनी बड़ी साजिश? उसके भी दो ताले तोड़े गए, ये तो बहुत बड़ी इसमें, यही मैं कह रहा हूँ, जैसे ये तो करामत है, ये तो रूहानी करामतें हैं। मैं तो हर वक्त बोलता हूँ, मेरे साथ ऐसी करामत हुई है जब मैं यहाँ डायरेक्टर था, मेरे साथ ऐसी, मैं नहीं इस वक्त वो बोलना चाहता हूँ, ये रूहानी करामत है कि डाकू वहाँ पहुँचा और डाकू का इंटेंशन था यहाँ के तबरकात को चोरी करना, अदरवाइज वो क्यों खोलता, अदरवाइज वो क्यों तोड़ता? पैसा तो यहाँ था, तो अंदर क्यों जाता? अंदर उसका अटेम्प्ट था, तो लेकिन इसको बचाया खुद गौसुल पाक ने। सर क्या ऐसा भी, गौसुल पाक रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बचाया। सर क्या ऐसा भी हो सकता था, खुदा ना खासा नौज़ुबिल्लाह, अगर वो वहां से कोई तबरकात ले जाता तो कश्मीर में बहुत बड़ा है। हाँ, आप सब लोगों ने हमें रोने के लिए रखा, सिर्फ हमें रोना है, सिर्फ मातम करना है, भाई प्रोटेक्शन होने वो तो हो जाता इस वक्त सारी। ये आपको आज मेरे ख्याल में गौसुल आजम की इनायत से ये तबरकात बच गए। क्या पता जो गैंग इसके पीछे हो, पहले मुझे बताए जिन्होंने आग लगा दी, अभी तक उस वक्त की जो भी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन थी, जो भी पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन थी, अभी तक हमें नहीं बताया वो आग लगाने वाले कौन थे। कैपिटल पनिशमेंट दे दो, जो रिसालत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तौहीन करते हैं उनको कैपिटल पनिशमेंट होना चाहिए, फांसी होनी चाहिए ऐसे लोगों पर, और जो तौहीन करते हैं हमारे अवलियाओं को उनका भी कैपिटल पनिशमेंट होना चाहिए। इट्स ये कैपिटल पनिशमेंट के जमरे में आना चाहिए। तुम्हें जी मेन एस्टेट ना पार्क।